सोचिए, अगर हम 3D प्रिंटिंग से एक असली दिल बना सकें तो। स्वीडिश वैज्ञानिकों ने 3D प्रिंटेड डाइलेक्ट्रिक इलास्टोमर एक्ट्यूएटर्स (DAs) विकसित किए हैं, जो कृत्रिम मांसपेशियों की तरह काम करते हैं। चिकित्सा में नई क्रांति। अब कृत्रिम अंग और भी असली जैसे होंगे। दिल से लेकर पूरी बॉडी के अंग। एक दिन हम पूरे शरीर के हिस्से 3D प्रिंट कर सकते हैं। मानव जीवन को नया रूप। यह तकनीक एक नई दुनिया बना सकती है। क्या आप तैयार हैं इस मेडिकल क्रांति के लिए?